दोस्तों, अगर आप भी गले के खराश या खांसी या पुरानी खांसी या हल्के ज़ुकाम से परेशान हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। क्योंकि आज मैं एक बेहतरीन और ज़बरदस्त घरेलू नुस्खा बताने वाला हूं जिससे आप आसानी से पुरानी खांसी को आसानी से ठीक कर सकते हैं। आपको कहीं भी मेडिकल वगैरह जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपको 1 रुपया खर्च करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों, मैं हकीम शेर अली और मेरा यूट्यूब चैनल प्योर आयुर्वेदिक ज्ञान में फिर से एक बार तहे दिल से स्वागत है। गले के खराश या खांसी, पुरानी खांसी से जो लोग परेशान हैं उनके लिए एक ज़बरदस्त नुस्खा बताने वाला हूं। उसके लिए वीडियो के आखिर तक बने रहें, पूरी जानकारी ज़रूर सुनें। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन दबा दें ताकि आने वाले हर नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँचती रहे और आप लोगों को इसी तरह जानकारी मिलती रहे। और मैं इसी तरह के देसी नुस्खा आप लोगों को बताते रहूँगा। उसके लिए आप सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन दबा दें। तो जो लोग गले के खराश और खांसी से या हल्के ज़ुकाम से परेशान है और वो दवाइयाँ नहीं खाना चाहता है, इस्तेमाल नहीं करना चाहता है, तो एक आसान और सरल नुस्खा बता दूं जिससे आप घर में ही आप उसको तलाश कर सकते हैं। आपको किचन में आपको अवेलेबल रहता है, कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो वो क्या नुस्खा है? इतना आसान और ज़बरदस्त नुस्खा आपको कोई नहीं बताएगा, क्योंकि एक नुस्खा आपको मालूम करने के लिए हज़ारों रुपया खर्चा करने की ज़रूरत पड़ जाती है। लेकिन मैं बस भलाई के घर से आप लोगों को बता रहा हूँ। आप भी सपोर्ट करें और वीडियो को दोस्तों तक शेयर कर दें ताकि मेरा भी हौसला बढ़ते रहे। तो आसान सा नुस्खा क्या है? सबसे आसान और ज़बरदस्त पुरानी से पुरानी खांसी को ठीक करने के लिए आप ये नुस्खा इस्तेमाल करें। क्या लेना है? आपको लेना है ताज़ा अदरक। अदरक ले लें। अदरक का जूस लेने के बाद अदरक का जूस निकालें, उसको कूट कर निचोड़ कर 1 चम्मच आप जूस निकालें। 1 चम्मच जूस निकालने के बाद उसमें 1 चम्मच शहद डाल दें। शहद डालने के बाद ये आपकी दवा तैयार है। बस आप इस्तेमाल करें। इस्तेमाल कैसे करना है? दिन में 2 बार इस्तेमाल करें, खाली पेट या खाने के बाद, जिस वक्त आपको टाइम मिले इस्तेमाल करें। 2 टाइम इस्तेमाल करें। यकीन माने आप पहली खुराक से आपकी खांसी दूर हो जाएगी। रेगुलर 2-3 रोज़ आप इस्तेमाल करते हैं तो पुरानी से पुरानी खांसी है तो 1 हफ्ते में आपकी वो खांसी दूर हो जाएगी। यकीन माने लाजवाब फ़ायदा पहुंचाता है। अदरक आपके गले में आराम मिलता है और शहद जो होता है गले के जलन को ये दूर कर देता है। और अगर बलगम बहुत ज़्यादा है तो बलगम को भी ये शहद जो है आपके बलगम को दूर कर देता है। खांसी है बहुत ज़्यादा तो खांसी को भी दूर कर देता है। अगर ख़राश है गले में तो ख़राश को भी ये दूर कर देता है। अगर ज़ुकाम है तो ज़ुकाम को भी दूर कर देता है। लाजवाब नुस्खा है, एक बार ज़रूर आज़मा कर देखें। आपको कोई दवा इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप एक बार इस्तेमाल करके देखें, यकीन माने आप हमें याद करेंगे। ऐसा आसान नुस्खा आपको कोई नहीं बताएगा। बस भलाई करके घर से आप वीडियो को शेयर कर दें। इससे जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन दबा दें। अगर किसी भी बीमारी के रिलेटेड आपको वीडियो चाहिए, जानकारी चाहिए, कमेंट बॉक्स में आप सवाल कर सकते हैं। इंशाल्लाह हम उसका जवाब ज़रूर देंगे। यहीं पर ख़त्म करते, मिलते नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक की इजाज़त।